हेलो फ्रेंड्स, दिस इज युगल राइडर एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी अच्छी है क्योंकि भाई ने हमसे पूछा था। भाई मैंने एक बोर करवाया अपनी बाइक में, वो वहाँ 500 किलोमीटर चली और वो चलने के बाद आवाज़ करने लगी। तो ऐसा भाई क्या प्रॉब्लम आ गई है, मुझसे क्या गलती हो गई जिससे ये प्रॉब्लम आ गई है। तो दोस्तों उस वीडियो को पूरी देखना और भाई ऐसे हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करते रहें। जिन भाई को हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है वो हमें जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है, क्योंकि मैं आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि पिस्टन जल्दी आवाज़ क्यों कर जाती है और ऐसी क्या हमसे गलती हो जाती है जिससे कि पिस्टन आवाज़ करने लगती है बहुत जल्दी। ठीक है दोस्तों, मैं आज की वीडियो में यही आपको समझाने वाला हूँ। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ठीक है, पहले तो अब मैं आपको समझाता हूँ कि भाई ऐसे क्या दिक्कत आपसे हो गई कि आपने ज़्यादा चला दी या ज़्यादा भगा दी, कि मैंने भगाई भी नहीं है फिर भी पिस्टन आवाज़ कर गई। तो भाई मैं सबसे पहला पॉइंट बताता हूँ, जब भी आप बोर कराने जाते हो तो आप बोर भाई प्रॉपर करवाया करो। ठीक है, ना उसको ज़्यादा टाइट रखा करो ना ज़्यादा लूज़ रखा करो, उसको बीच का साइज़ होना चाहिए हमेशा। ठीक है, उसके बाद हम जब पिस्टन की फिटिंग करते हैं तो हमें ये चेक करना है कि भाई हमने रिंगें प्रॉपर बैठाई हैं या नहीं बैठाई। कभी कभार रिंग टूट जाती है जिसकी वजह से पिस्टन ढीली हो जाती है। ठीक है, रिंगें टूट जाती हैं, कंप्रेसर भी नहीं आता इतना, इसकी वजह से वो पिस्टन आवाज़ करने लगती है। तो हमें ये चीज़ें छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना है। ठीक है, उसके बाद हमें पिस्टन की लैपिंग करनी है। ठीक है, पिस्टन की लैपिंग से लाइफ अच्छी होती है। ठीक है, अब मैं आपको दूसरा पॉइंट यानी तीसरा पॉइंट समझाता हूँ। तीसरा पॉइंट ये था होता है कि भाई जब भी हम पिस्टन नहीं डालते हैं, जब हम बाइक को स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हम बाइक को जब भी हम स्टार्ट करते हैं तो हम कार्बोरेटर के थ्रू जब वो स्टार्ट हो जाती है तो कार्बोरेटर के थ्रू हम ऑयल डालते हैं। तो हमें ऑयल कैसे कैसे डालना चाहिए, जैसे हमने एक बार ऑयल डाल दिया, कुछ 50 ml ऑयल कार्बोरेटर के थ्रू डाल दिया तो स्टार्ट रहने दिया। हमें टी ऑयल भी टैंक में डाला, या हमारा टी ऑयल का टैंक भी स्टार्ट है। ठीक है, हमें वहाँ से भी डालना है, प्लस हम कार्बोरेटर से हर 15-20 मिनट बाद ऑयल डाल रहे हैं, हर 15-20 मिनट बाद ऑयल डाल रहे हैं, हर आधा घंटा बाद ऑयल डाल रहे हैं। तो ये प्रोसीजर हमें कुल 10 बार करना है, 8-9 बार आपको करना है, जिससे कि आपकी पिस्टन की लाइफ भी अच्छी रहे और बैरिंग में भी ऑयल जाए, क्रैंक पे भी ऑयल रहे। इससे होगा क्या, इससे आपकी क्रैंक वगैरह की लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी। ठीक है, अब भाई ने कहा था भाई 500 मैंने 500 किलोमीटर चलाई है, क्या ये धीमे धीमे आ जाएगी? तो भाई मेरे ख्याल से अगर आपने चला लिया तो बिल्कुल नहीं आने वाली। और लाइट चली गई, हाँ अब गलत है। तो उन्होंने कहा भाई क्या ये आ जाएगी चल जल्द? तो भाई मेरी ऐसी राय है कि नहीं आएगी चल जल्द। मैं हमेशा राय देता हूँ आप हाफ इंजन कभी ना करो, पूरा इंजन का काम करो आप, तभी भाई 2 स्ट्रोक इंजन में तभी मज़ा आता है। ठीक है, अब जो भाई कन्फ्यूज़न होगा वो कन्फ्यूज़न मैं आशा करता हूँ कि दूर हो गया हो, और आप हमेशा अच्छी क्वालिटी का टी-ट्यूल इस्तेमाल करें जिससे कि आपकी पिस्टन अच्छी रहे। ठीक है, तो चलते मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों चैनल बने रहें।